बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम बर्ड्स प्लेनेट चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो व्यूअर्स, आज आपके हर क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो में आपको मिलने वाला है कि आपके परिंदे अंडे क्यों नहीं दे रहे, अगर कोई प्रॉब्लम है तो कैसे सॉल्व करनी है। हर क्वेश्चन का आंसर इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो बगैर टाइम ज़ाया के अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा एक क्वेश्चन है कि क्या आज आपने सूरह इखलास और दुरूद इब्राहिम पढ़ा? अगर नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा। तो आपके माइंड में जो क्वेश्चन है उसका आंसर दे दूं कि ये हेयर ट्रांसप्लांट करवाया था, इस वजह से ये डस्ट से बचने के लिए सर्जिकल कैप पहनी है। तो ये बताना ज़रूरी होता है, वरना कमेंट में क्वेश्चंस आते हैं। तो फिर क्वेश्चन की तरफ आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि हमारे परिंदे अंडे नहीं दे रहे, तो इस सेंस में सबसे पहले ये जवाब दिया जाता है कि आपको परिंदा खरीदे हुए कितना टाइम हो गया है, यानी कि ऑस्ट्रेलियन पैरट या फिंचेस जो हैं वो आपको खरीदे हुए कितना टाइम गुजर चुका है। अगर तो आपको वो परिंदे खरीदे हुए 3 माह गुजर चुके हैं, उसके बावजूद अंडे ब्रीड नहीं हुई, तो आपने ये क्वेश्चन करना है कि आपके परिंदों ने अभी तक अंडे नहीं दिए। ये माइंड में बात क्लियर कर लें कि 1 हफ्ते बाद, 1 महीने बाद ये क्वेश्चन हरगिज़ नहीं बनता। तो अगर आपको परिंदे रखे 3 माह गुजर चुके हैं, फिर आपने ये क्वेश्चन करना है। अब दूसरे क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि 3 माह गुजर चुके हैं लेकिन परिंदों ने अंडे नहीं दिए। तो हम ये जवाब देते हैं कि क्या जोड़ा लगा हुआ है। अगर तो जोड़ा लगा हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है कि उन दोनों नर और मादा में से एक्टिव कौन है। ये क्वेश्चन आपसे किया जाता है कि उन दोनों में से एक्टिव कौन है। आप अगर कहते हैं कि नर जो है वो एक्टिव है लेकिन मादा जो है वो एक्टिव नहीं है, हम आगे क्वेश्चन करते हैं कि किस लिहाज से एक्टिव है। ऐसा नहीं कि वो दोनों फ्लाई करने हैं तो एक्टिव है, हरगिज़ नहीं। एक्टिव से मुराद है कि क्रॉस करने में कौन एक्टिव है, मैटिंग करने में कौन एक्टिव है। होता क्या है कि नर जो है वो पाँव रखने की कोशिश करता है फीमेल पैरट के ऊपर, क्रॉस करने की कोशिश करता है, लेकिन फीमेल पैरट पीछे हट जाती है या उसको मारती है। तो ये सिचुएशन अगर फेस करनी आपको पड़ रही है तो आंखें बंद करके आपने फीमेल पैरट को चेंज कर लेना है। 2 सिचुएशन पर ऐसा हो रहा है, या फीमेल पैरट जो है वो ब्रीड करना नहीं चाह रही या उसको नर पसंद नहीं है। तो बेस्ट वे यह है कि आप उस फीमेल पैरट को चेंज कर लें। अगर 3 माह गुजर चुके हैं, मेल एक्टिव है, अग्रेसिव है, क्रॉस करना चाह रहा है लेकिन फीमेल पैरट क्रॉस करने नहीं दे रही, एक ये सिचुएशन आती है। लेकिन ये तब सिचुएशन आती है अगर आप कहते हैं कि मेल एक्टिव है, फीमेल एक्टिव नहीं है। अब अगर आप कहते हैं कि फीमेल पैरट एक्टिव है, मेल एक्टिव नहीं है, तो इसका क्या मतलब है कि फीमेल पैरट नर के पास जाती है लेकिन नर आगे से कोई प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं करता, पेड़ लगा हुआ है, तो आपने नर को चेंज कर लेना है। अब ये कंडीशन में आपको रिजल्ट इंशाल्लाह मिलना शुरू हो जाएगा। जब आप चेंज करके लाएंगे फिर आपने 2-3 माह वेट करना है, तो फिर इंशाल्लाह आपको पॉजिटिव रिस्पांस मिलना शुरू हो जाएगा अल्लाह ताला के फजलो करम से। अब अगर ये डीलिंग क्लियर हो जाती है, अब क्या सामने चीज़ आती है कि परिंदे अंडे तो दे रहे हैं लेकिन अंडे तोड़ रहे हैं, या अंडों के ऊपर फीमेल पैरट बैठी होती है। 21 दिन 25 दिन पूरे करने के बाद जब वो उठती है या हम अंडे चेक करते हैं तो अंडे इनफर्टाइल होते हैं। तो यहाँ पर हम क्या क्वेश्चन करते हैं कि अंडे जो टूटे हैं या जो आपने तोड़े हैं, पकड़ के चेक किए हैं 21 से 25 दिन के बाद, तो वो अंडे अंदर से किस कलर के थे? पीले कलर के थे, ब्लैक कलर के थे, या रेड स्पॉट अंदर आपको नज़र आ रहे थे, सुर्ख स्पॉट अंदर नज़र आ रहे थे, जिसे हम आम लहजे में गंदा अंडा कहते हैं। तो जो गंदा अंडा होता है वो नज़र आ जाता है, जो बिल्कुल शफाफ पीली जर्दी होती है वो अलग नज़र आ रही होती है। अब दोनों कंडीशन है। अगर आप हमें ये कहते हैं कि जो अंडे हमने तोड़े हैं या जो फीमेल पैरट ने अंडे फेंके हैं 8-10 दिन बैठने के बाद, वो अंडे अंदर से बिल्कुल पीले हैं, उनके अंदर कोई भी स्पॉट, कोई भी डार्कनेस, ब्लैक गंदा अंडा नहीं था, तो हम रिस्पॉन्स क्या करते हैं कि ठीक है। इस सिचुएशन में आपने ये बताना है कि कितनी दफ़ा ऐसा हुआ है। अगर तो आप कहते हैं कि 2 से 3 दफ़ा ऐसा हो चुका है,
तो फिर हम आगे बढ़ेंगे। अगर आप कहते हैं कि अभी पहली दफ़ा ऐसा हुआ है तो हम कहेंगे एक दफ़ा और चेक करो, क्योंकि अमूमन पहली ब्रीड जो है वो ज़ाया हो जाती है। तो अगर आपके परिंदे को पहली दफ़ा ऐसा करना पड़ा है या आपने ऐसा फेस किया तो आप दूसरी दफ़ा दोबारा ब्रीड लें, तीसरी दफ़ा दोबारा ब्रीड लें। अगर यही रिज़ल्ट मिले तो अब हम आगे आते हैं। अगर तीनों टाइम आपको यही रिजल्ट मिला है कि फीमेल पैरेट जो अंडे फेंक रही है या जो अंडे दे रही है और उससे 21-25 दिन बाद उठ रही है वो टोटली इनफर्टाइल अंडे हैं, यानी कि पीले हैं, तो समझे टोटली ख़राब है, उनमें बच्चा सिरे से नहीं बना, तो आपने समझ लेना है कि फीमेल पैरेट ठीक लग रही है, मेल या क्रॉस नहीं कर रहा, या जो मेल है वो क्रॉस कर रहा है लेकिन वो ठीक नहीं है। अब दोनों सिचुएशन आ जाते हैं, अगर वो क्रॉस नहीं कर रहा तो वो उसमें कोई इशू है, या वो क्रॉस कर रहा है तो भी उसमें कोई इशू है। तो इस सिचुएशन में आपने मेल चेंज कर लेना है, मेल चेंज कर लेना है। अगर टोटल अंडा येलो होता है, इनफर्टाइल होता है और 2 से 3 बार ऐसा हुआ है। अब एक और क्वेश्चन आता है कि ऐसा तब आपने करना है मेल को चेंज करने वाला काम अगर आप श्योर है कि फीमेल पैरेट को चर्बी नहीं लगी। अब वो कैसे पता लगता है? वेंट से, उसकी वेंट जहाँ से वो ड्रॉपिंग करती है वो फूली ना हो। अगर वो हर वक्त फूली रहती है तो फिर आपने केज उसका अलग करना है, उसको आपने फ्लाई करवानी है पिंजरे के अंदर ही 1-2 मिनट डेली, जिससे वो फ्लाई करेगी, उसकी चर्बी कम होगी, फिर आप वो तकरीबन 15-20 दिन बाद उससे दोबारा ब्रीड लें। तो अगर फीमेल पैरेट को चर्बी है तो मटकियाँ उतार दें, उसको फ्लाई करवाएं केज के अंदर, जब वो सेट हो जाए तो दोबारा उससे ब्रीड के लिए मटकियाँ लगा दें। अगर ऐसी सिचुएशन है कि फीमेल पैरेट को चर्बी है तो मेल चेंज नहीं करना, दोबारा ब्रीड लेनी है उसको ठीक करने के बाद। अब अगर अंडे अंदर से गंदे हैं, काले हैं या रेड कलर का ब्लड बना हुआ है लेकिन प्रॉपर बच्चा नहीं है, तो इस सिचुएशन में आपने समझ लेना है कि नर बिल्कुल ठीक है, उसका जो क्रॉस है वो मैटिंग है, वो इफेक्ट कर रही है, तो अंडे में बच्चा बना है ना। तो अगर अंडे में बच्चा बना है तो फिर बच्चा क्यों अंदर मरा एग के अंदर? तो उसकी 2 कंडीशन आ जाती है। एक, हीट प्रॉपर ना मिलना। अमूमन सर्दी के मौसम में ऐसी चीज़ें में बहुत ज़्यादा दिखने को मिलती हैं कि हीट प्रॉपर नहीं अंडे को मिलती, जिसकी वजह से ऐसा हो जाता है कि बच्चा थोड़ा सा बनता है और डिस्ट्रॉय हो जाता है, मर जाता है, एम्ब्रियो फट जाता है। तो इस सिचुएशन में आपने क्या करना है कि फिर वही आंसर 2-3 दफ़ा चेक करना है। अगर 2 से 3 दफ़ा ब्रीड हुई है, अंडे दिए हैं फीमेल पैरेट ने और तीनों दफ़ा यही सिचुएशन रही है, तो आंखें बंद करके फीमेल पैरेट को चेंज कर लें। उसकी वजह क्या है कि फीमेल पैरेट जो है वो प्रॉपर हीट नहीं दे पा रही या उसके अंदर कोई वीकनेस है जिसकी वजह से वो प्रॉपर बच्चा नहीं बन रहा। अब आगे क्वेश्चन की तरफ आए तो बच्चा मुकम्मल बनता है लेकिन अंदर मर जाता है, तो ये विटामिन कैल्शियम की कमी है। तो इस सूरत हाल में खुराक अच्छी करें पैरेट्स को, और जो प्रॉपर स्केड्यूल है हफ्ते में 1 दफ़ा वाइटालिन सिरप दे दे, या आप हमारा मेडिकल बॉक्स जो है वो उसको मंगवा कर पास रखें, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह विटामिन्स, कैल्शियम और दूसरी डिजीज़ को मद्देनज़र रखा गया। इंशाल्लाह वो मेडिकल बॉक्स अगर आपके पास होगा तो फ्यूचर में खुदा नास्ता अगर हमारे परिंदे बीमार होते हैं तो हम उन्हें फ़ौरन ट्रीट करके बेहतर से बेहतर जो है वो मेडिकल फैसिलिटी दे सकते हैं। तो अगर आप हमारा मेडिकल बॉक्स बाय करना चाहें, ख़रीदना चाहें तो 0347 442 111 7 पर कांटेक्ट करके मेरे से ऑर्डर बुक करवा सकते हैं। अब चीज़ इस तरह कि अगर बच्चा अंदर मर जाता है या बनने के बाद अंडे से बाहर निकलने के बाद फ़ौरन मर जाता है तो समझ लो उसमें विटामिन की कमी या कोई वीकनेस थी जिसकी वजह से वो मरा है। अब इस सिचुएशन में ना नर का कसूर है ना मादा का कसूर है, इसमें हमारी खुराक, हमारी डाइट या हमारी वो फूड है जो कि हम अपने परिंदों को दे रहे हैं वो ठीक नहीं है। तो इस सिचुएशन में अच्छी खुराक, अच्छी मेडिसिन, अच्छा कैल्शियम ब्लॉक प्रोवाइड करें तो इंशाल्लाह परिंदे जो हैं वो बेस्ट हो जाएंगे और ब्रीड अच्छी देना स्टार्ट हो जाएंगे। अब होता क्या है कि बच्चे बड़े हो जाते हैं, 5 दिन के, 10 दिन के, 15 दिन के, उसके बाद मरना स्टार्ट हो जाते हैं। तो सेम सिचुएशन, कोई ना कोई कमी आपकी फीड में, तो फीड बेहतर करनी है। अब जो बच्चे मरे हैं वो बच्चे माँ बाप के मारने से मरे हैं, नर मादा ने उसे मारा है तो मरे हैं, फीड से नहीं मरा। तो इस सिचुएशन में भी
प्लकिंग जो की जाती है फीमेल पैट की तरफ से, जो फीदर जो पर खींचे जाते हैं बच्चों के, वो भी कैल्शियम की कमी की वजह से होता है। तो विटामिन डी अपने पेरेंट्स को प्रोवाइड करना है। वाइडालिन सिरप यहाँ पर अहम किरदार अदा करता है। यहाँ बेहतर म्यारी जो है वो आप कैल्शियम जो है वो भी अपने परिंदों को प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके अलावा कैल्शियम पी सिरप भी है जिसमें विटामिन डी का सोर्स है, वो भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं। जितने भी सिरप है आपने 1 लीटर पानी में 1 चम्मच जो है वो सिरप का मिक्स करके हफ्ते में 1 बार, अगर वाइडालिन विटामिन का है और अगर कैल्शियम का है तो वो महीने में 1 बार आप दे दें तो परिंदे बेहतर से बेहतर होते चले जाएंगे। अगर नर या मादा बच्चों को नोचता है, खाता है, मारता है, तो समझ लें कि आपके परिंदे को कैल्शियम की कमी है। तो वो पर से उसको वो कैल्शियम मिलना महसूस हो रहा है जिसकी वजह से वो नोचना स्टार्ट कर दिया। अमूमन फीमेल पैट ऐसा करती है। तो इस सूरत में आप क्या करें कि अपने परिंदे को अच्छा कैल्शियम सोर्स प्रोवाइड करें ताकि ऐसी नौबत ही ना आए। लेकिन अगर फीमेल पैट नहीं बाज आ रही तो आपने क्या करना है, कोशिश करना है कि उस बच्चे को निकाल कर किसी और जो है वो फीमेल पैट के नीचे रखना है जिनकी बच्चों की एज ऑलमोस्ट सेम है। लेकिन अगर कोई भी आपके पास दूसरी फीमेल पैट मौजूद नहीं, लेकिन वो जो जिसके बच्चे हैं वो फिर भी मारती चले जा रही है, तो आपने उसको हैंड फीड पर ले आना है। खुद हैंड फीड करवानी है। उसमें आप सिरिलैक भी दे सकते हैं या डिफरेंट जो दालें वगैरह वो भी मिक्स करके पाउडर बनाकर दे सकते हैं। इसकी भी वीडियो अपलोड है, आप विजिट कर सकते हैं। तो ये आपके डिफरेंट क्वेश्चंस का आंसर है जहां पर आपको प्रॉपर पता चलता जाएगा कि यार अंडे दे रहे हैं, क्या करना चाहिए, अब क्या नहीं करना। तो इस सूरत में आपको इस वीडियो में आपके पूरे बर्ड के लाइफ साइकिल की इंशाल्लाह ब्रीडिंग के बारे में पता चल गया होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके और आपके परिंदों के लिए बेनिफिशियल होगी। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।